हेलो दोस्तों, मैं हूं अक्षय। और यार मुझे आज खेतों के बीच ये अजीब से पक्षी दिखाई दिए। ये देखो यार, हालांकि ये मुझसे दूर भाग रहे हैं लेकिन इनकी चोंच काफ़ी लंबी है। ये देखो यार, वो अभी अभी उड़ गए मुझे देखते ही। ये देखो, बाकी कुछ इधर बैठे हैं। मैं आपको दूर से ही जूम करके दिखाता हूँ। ये देखो, ये थोड़े अजीब से हैं और इनकी चोंच काफ़ी लंबी है। ये देखो यार, ये देखो। हालांकि जैसे ही मैं इनके पास जा रहा हूँ तो ये तभी उड़कर भाग जाते हैं। लेकिन ये काफ़ी अजीब टाइप के पक्षी हैं। ये देखो, ये उड़ गया एक और। ये सारे उड़ गए यार।